आज हम हस्पताल के एक क्लिनिक में मौजूद हैं, जहां एक खानदान अपने शीर ख्वार बच्चे के मुतालिक हस्पताल से मशवरा कर रहा है अपने बेटे को लाने का शुक्रिया हमने टेस्ट किए हैं और टेस्ट एक्स नामी नयाब मर्ज की तशखीस की है क्या आप बता सकते हैं कि ये मर्ज क्या है बिल्कुल टेक्स टे लाइसोसोमल स्टोरेज अमराज नामी मोरूसी अमराजी के जेली ग्रुप का हिस्सा है ये जेली ग्रुप जी एम है और इसमें टेस्ट और सेंड हाफ दोनों अमराज शामिल है इन सब में लाइसोसोम सही से काम नहीं करते लाइसोसोम क्या है ये खसूसी खाने हैं जो हमारे जिसम के खुलियों के अंदर मौजूद होते हैं ये खुलियों के फजले और रिसाइकलिंग का मरकज है इनमें इंजाम शामिल होते हैं जो बड़े मालिक्यूल को हजम करते हैं जब लाइसोसोम काम करना बंद करते हैं तो क्या होता है फजला जमा होना शुरू होता है और अमात की वजह बनता है जी एम टू के अमराजोमडिस ए और बी में खामियों के बायस पैदा होते हैं ये अनजाइम चर्बी के उस जी एम टू गेंगलोसाइड नामी मॉलिक्यूल को तोड़ते है जो दोनों अमराज में जमा होते हैं हमारा बेटा मज़ीद बैठ या रेंग नहीं सकता और ऊंची आवाज़ों पर बहुत ज्यादा रद्द का इजहार करता है क्या ये अलामत आम है जी हाँ ये अमराज दिमाग और रीढ़ की हड्डी को मुतासर करते हैं बच्चों की मौसर सलाहियतें आहिस्ता आहिस्ता कम होती जाती हैं। इनके बढ़ने की रफ्तार कम हो जाती है और इनके सुनने की सलाहियत कम हो सकती है बाद में दौरे भी पड़ सकते हैं टेक्स टे की एक खसूसी अलामत यह है की रेटना में चेरी के रंग का लाल निशान बन जाता है हमारे बेटे की नश्वानुमा छ महीने की उम्र में रुक गयी और उसमें कमी हो रही है क्या ये भी आम है जी हाँ टेक्स जी एम टू की सबसे आम शक्ल है शेर खबार बच्चों में ये छह की उम्र में सामने आता है लेकिन बचपन नौजवानी या बलूगत में दूसरी शक्लें सामने आ सकती हैं। आपने बताया कि अमराज मोरूसी हैं क्या आप मुझे इसके बारे में मज़ीद बता सकते हैं हमारे पास हर जीन की दो नकुल होती हैं यानी दोनों वालेदन से एक एक जी एम टू अमराज ऑटोसोम होते हैं बच्चा सिर्फ उसी सूरत में मुतासर होगा अगर इसे दोनों वालेदन की तरफ ऐसी एक बिगड़ी हुई नकल वरासत में मिले हर हमल में इसका इम्कान पच्चीस होता है हमारी जीन्स में जिसम में प्रोटीन्स बनाने की हिदायत मौजूद होती है एक बिगड़ी जीन की वजह ऐसी ऐसी प्रोटीन बनती है जो ठीक ऐसी काम नहीं करती एक जुनियाती टेस्ट की मदद ऐसी इन अमराज के दरमियान फर्क किया जा सकता है हमने आपके बेटे की तशखीस इसी तरह की कौन कौन से इलाज दस्तियाब है इस वक्त हम सिर्फ अलात को कंट्रोल कर सकते हैं मिसाल के तौर आरोप अद्वियात के जरिए दौरों का इलाज किया जा सकता है फिजियोथेरापी और गजाई मुआवनत भी मददगार साबित हो सकते हैं। क्या कोई मजीद माम दस्तियाब है क्या दूसरे घरानी मौजूद है जिनसे हम रहा कर सकते हैं जी और, और कई बेहतरीन मरीज के सपोर्ट की तंजीमें भी मौजूद है जो जी एम टू आरोप मरकूज़ है और जो मंदरजा जेल पेश कर सकती है माहिर क्लिनिकल मुशावर खैर आफियत के सिलसिले में मुआवनत दूसरे मरीजों ऐसी रब्ता करने के मौाक़ ताज़ा तरीन रिसर्च और क्लिनिकल ट्रायल के अपडेट रिसर्च के मुतालाजात में शिरकत करने के मौाक़ इससे इतमान मिला है सब कुछ समझाने का शुक्रिया हम घर जाते ही मरीज की तंजीमों ऐसी रेंगे बर कर अपने इलाके में अपने मखसूस मर्ज के सपोर्ट ग्रुप तक रसाई के लिए लिंक इस्तेमाल करें और बर मेहरबानी एक मुख्तसर सर्वे में शिरकत करके हमें अपनी राय ऐसी आगा करें ये वीडियो द वेलकम ट्रस्ट की फंडिंग के जरिए मुमकिन हो सकी हम मिलकर तब्दीली ला सकते हैं